हम बात करें एस्कोरिल डी प्लस सिरप के बारे में, जो ग्लेनमार्क कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है। ये 100 ml के बोतल में आते हैं इससे, और इसका MRP 110 रुपये है। अब हम बात करते हैं इसके यूजेस बारे में। एस्कोरिल डी ये ड्राई कप शुगर सिरप है, ये शुगर फ्री है। जो पेशेंट को अगर शुगर है वो भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। सूखी खांसी, जुखाम, नाक जाम, गले में खराश, ये दवा एलर्जी के लक्षणों में इस्तेमाल किया जाता है, जैसे आँखों से पानी आना, छींक आना, नाक बहना या जकड़न या थ्रोट इन्फेक्शन में दिया जाता है। अब हम बात करते हैं इसके डोज के बारे में। इसे 10 ml करके 3 टाइम दिया जाता है। अब इसके हम बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट हैं। नौसिया, वॉमिटिंग, हेडेक, ये इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखे जाते हैं। अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, जिससे नए वीडियो आपके सामने हम ला सकें।